So students, today we are going to study about what is nomenclature. So what is nomenclature? It means to assign a unique scientific name. It means to assign a unique scientific name. So organism jigangata unique scientific mean tachespa tenangata chi zara nokle nomenclature zara no tenge if score lagi jauna han langzate ki sam nam jigata suma organism jig chap thoba chik nangyam po tewangata identify chuano tenangata kwa mean ta no tene kho classify chus bolo hola goma ki characteristic features samaltas pa identify chus pa tene kho ka group na bor gos dukte na bor pa le classification chus pa tene kho scientific mean jignata assign chuano kle then te scientific mean tak chus pa tene ngata chi zara nokle nomenclature zara nokle tene ngata samala nomenclature bu chi fe zaruri no zana jese ki ngata sam ji ji organism ju do te wa rang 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 yul la rang rang local language na rang rang kora common mean ri ki kle then te common mean bu na tene ngata zara nokle vernacular name ठीक है तो ते ngata common ya local name go na che zara nokle vernacular name तो ये जो vernacular name जो है अगर हमने किसी organism के बारे में study करना है it become impossible to identify the organism universally ठीक है because ngata ka organism bo ngata yul la chitom shik zara na ting yam yul je yam chitom shik zara nokle tinna organism ba ka vijas ting ngata te unka confusion create cha nokle so tinna confusion gun create micha che sefia ngata unique scientific mean chik chik ta nokle unique ka hona kyu zaruri hai unique it means agar ngata human beings la homo sapiens zarna le homo sapiens zarna sirf ye homo sapiens jo hai sirf human ke liye hi hai theek hai yang ngata organism jiga ngata hai homo sapiens zara manokle so it means this homo sapiens is unique to human theek hai to ko sirf itna unique hai homo sapiens chik chik man mein kya ka human la zana no yang ngata species jiga ngata hai homo sapiens so zara manokle te bhi pya te ming bu chi ngosa nokle unique yang ngosa nokle ta e scientific mean gun halale ka ngata assign jot then it they only fia yang met khamet khurang one principles rigot kya kle ya criteria rigot kya ka un alag alag ngata plants na animals kuna ta nokle then si ta nokle te scientific mean gun then plants kuna then you won provide cho nokle ICBN and the full form of ICBN is International Code for Botanical Nomenclature. इसी तरीके से एनिमल टेक्सोनोमिस्ट को नीचे चूज कर ले दे हैव इवॉल्व्ड ICZN इंटरनेशनल कोड फॉर जूलॉजिकल नोमेनक्लेचर ले तो ये होने थ्रू देने इना होने प्रिंसिपल इना होने क्राइटेरिया होने थ्रू देने ngata una देने साइंटिफिक मिंगन देने कोने ई रूल्स कोने थ्रू देने ngata तको सानोले So the scientific name, it ensures that each organism has only one name. Now, let's talk about what is binomial nomenclature. Ab nomenclature to hum kisi bhi organism ko naming karte hain, hala ming taka nukle. Ta te I ming takches pe na ngata aya le mang chachi yon nukze na ming gune part nis yon nukle. Thik hai? Jisko hum kehte hain binomial nomenclature so binomial nomenclature aap naam se pata chal raha hai bi means two to koi sa bhi scientific name hote hain uske do parts hote hain so this binomial nomenclature was first introduced by carolus linnaeus is hume sahala introduced jo uske kale it was introduced by carolus linnaeus ने सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था इन 1758 में दिस बाइनोमियल नोमेनक्लेचर है अब इस मेथड के थ्रू इस नोमेनक्लेचर मेथड के थ्रू बाइनोमियल नोमेनक्लेचर के थ्रू ये क्या कहता है दैट एवरी ऑर्गेनिज्म इज गिवन अ साइंटिफिक नेम व्हिच हैज टू पार्ट्स उसके दो पार्ट्स होते हैं फॉर एग्जाम्पल जैसे कि अभी हमने कहा था होमो सेपियंस ले ठीक है
अब और एक हम नाम लिखते हैं, मैंगी फेरा, मैंगी फेरा इंडिका, इंडिका। ठीक है, अब यहाँ पे आप देखिएगा इस नाम के कितने पार्ट्स है, दो पार्ट है, एक ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट। सो इस कोई सा भी जो साइंटिफिक नेम होते हैं इसके दो पार्ट होते हैं, पहला और दूसरा। ये जो पहला पार्ट है इट रिप्रेजेंट द जीनस, जैसे कि हम जब हम क्लासिफिकेशन करते हैं, ठीक है, सो व्हेन वी क्लासिफाई एन ऑर्गेनिज्म व्हाट वी सी, सबसे पहले किंगडम होता है, फाइलम होता है, क्लास होता है, फिर ऑर्डर होता है, फैमिली, जीनस एंड स्पीशीज। सो ये द लास्ट टू वन, द जीनस एंड द स्पीशीज, ये दोनों रिप्रेजेंट करता है साइंटिफिक नेम को। द फर्स्ट नेम इट रिप्रेजेंट द जीनस, वेयर एज द सेकेंड नेम इट रिप्रेजेंट द स्पीशीज। ओके, सो इस तरीके से हम क्या करते हैं, नाम को देते हैं। तो नाम का जो पहला वाला जो वर्ड होता है इट रिप्रेजेंट द जीनस, वेयर एज द सेकेंड नेम इट रिप्रेजेंट द स्पीशीज। ठीक है, तो यहाँ पे होमो और मैगीफेरा जो है वो रिप्रेजेंट करता है जीनस को, ये दोनों रिप्रेजेंट करते हैं जीनस को, वेयर एज द सेपियंस एंड इंडिका इट रिप्रेजेंट द स्पीशीज। ओके, सो ये हो गया आपका बाइनोमियल नोमेनक्लेचर। अब हमारा जो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर जो जब हम साइन करते हैं उसके कुछ रूल्स होते हैं, ठीक है, तो हमने उन रूल्स को फॉलो करना है और हमने उनके नोमेनक्लेचर को देखना है। तो जब हम किसी भी किसी भी ऑर्गेनिज्म को कोई साइंटिफिक नेम असाइन करते हैं तो हम किन किन रूल्स को फॉलो करते हैं, नाउ लेट्स सी द यूनिवर्सल रूल्स फॉर नोमेनक्लेचर। सो यूनिवर्सल, यूनिवर्सल रूल्स फॉर नोमेनक्लेचर, ठीक है, तो वो कौन कौन से रूल्स हैं, नाउ लेट्स सी। सबसे पहले जो बायोलॉजिकल नेम्स होते हैं दीज आर जनरली द लेटेन वर्ड, वो क्या होते हैं, लेटेन वर्ड होते हैं। काफ़ी ज़रूरी है, कोई सा भी नाम होता है तो समझता होमोसेपियंस, अराजोला, मैंगेफेरा, गुड, देख उनका वर्ड इनोक्ले लेटिन वर्ड है, वो इंग्लिश वर्ड नहीं होना चाहिए या कोई दूसरा लैंग्वेज यूंगो समान उपले, ये जो वर्ड जो है वो कहाँ का होना चाहिए, लेटिन वर्ड होना चाहिए। ठीक है, एंड इट शुड बी रिटन इन इटैलिक्स, जब हम उसको नहीं रिटर्न जिंगता इजो कुने ना डी जने ले, ठीक है, कंप्यूटर में जब हम टाइप करते हैं ये जो लेटेन वर्ड जो है साइंटिफिक मीनिंग वो गुमोस ले, लेटेन वर्ड गुमोस, जब हम उसको टाइप करते हैं किसी कंप्यूटर में, तो कंप्यूटर में अलग अलग बताइए उम्र वाले, उसमें जो जब हम टाइप करते हैं उसको हमने किस तरीके से लिखना है, इटैलिक्स में लिखना है, ठीक है, स्टाइल उम्र वाले, तो मतलब हमेशा साइंटिफिक मीनिंग इटैलिक्स से ना डिगोसानो के, ठीक है, क्यों लिखना चाहिए, जस्ट टू शो देयर लैटिनाइज्ड और वी कैन सी देयर लेटेन डेरिवेटिव, तो खोरा उन्हें ओरिजिन लेटेन इन जते उनका हम केस में करते हैं इटैलिक्स में लिखते हैं। ठीक है, सो इटैलिक्स ना गता टाइप जो सा नुकले, ता अगर गता है हैंड रिटन लखपा नंग यम डी अतना ले ते साइंटिफिक मीनिंग वो डी जाने, तो नॉर्मली गता इटैलिक्स ना डी माय ना ले ते जाने नॉर्मली दिस दिस थिंग ने वी हैव टू अंडरलाइन बोथ द नेम, ठीक है, होमो और सेपियन, ठीक है, तो दोनों दो साइंटिफिक नेम है ना, उनको हमने अंडरलाइन करना होता है, साइंटिफिक नम जितना था साइंटिफिक मीन जितना दिया ना हमने उसको हमेशा क्या करना होता है, अंडरलाइन करना होता है। ठीक है, अब सेकेंड रूल ये कहता है कि जो फर्स्ट वर्ड जो है तक चीज एक साइंटिफिक मीन जिताना फर्स्ट मीन वो हमेशा इट शोज द जीनस, इट रिप्रेजेंट द जीनस, जीनस को रिप्रेजेंट करता है फर्स्ट नेम, और जो सेकेंड नेम जो है इट रिप्रेजेंट द स्पीशीज, ठीक है, सेकेंड नेम जो है इट रिप्रेजेंट द स्पीशीज ले। अब बोथ दिस वर्ड इन अ बायोलॉजिकल नेम व्हेन हैंड रिटन, ये तो अभी मैंने बताया था, मतलब हमेशा नम जितना था डी जने डी जने का था जी चोचेस ले अंडरलाइन चोचेस ले, ठीक है, अब जब हमने प्रिंट करना हो या जब हम टाइप करते हैं इट शुड बी प्रिंटेड इन इटैलिक्स जस्ट टू इंडिकेट देयर लैटिन ओरिजिन। ओके, अब जब हम लिखते हैं प्लीज मेक श्योर दैट द फर्स्ट लेटर विच इज द जीनस, जो जीनस है इट इज ऑलवेज स्टार्टेड विद द कैपिटल लेटर, वो हमेशा कैपिटल लेटर के साथ स्टार्ट होता है। ठीक है, सो
और जो सेकंड वाला लेटर जो है, सेकंड वर्ड जो है जो कि स्पीशियस है, इट स्टार्ट विद द स्मॉल लेटर, वो हमेशा स्मॉल लेटर के साथ स्टार्ट होता है, ठीक है। सो द फर्स्ट वर्ड डिनोटिंग द जीनस, इट स्टार्ट विद द कैपिटल लेटर, वाइल द स्पीशियस इट स्टार्ट विद द स्मॉल लेटर, ठीक है। कभी कभी क्या होता है, समटाइम्स द नेम ऑफ द ऑथर इज रिटन इन द एबिविएटेड फ्रॉम एट द एंड ऑफ द बायोलॉजिकल नेम, ठीक है। जैसे कि हम मान लेते हैं जिसने भी उसको डिराइव सबसे पहले डिस्कवर किया है, हम कभी कभी उसके नाम के पीछे और एक नाम को भी हम वहाँ पे ऐड करते हैं, जैसे कि कैरोलस लीनियस मिरल। कैरोलस लीनियस समझ वाला होमोसेपिन मिंगो को उसने डिस्कवर किया और उसने नाम दिया, तो क्या करते हैं होमो सेपियंस LINN, ठीक है। इट सॉन्स लाइक फर्स्ट नेम मिंग बे बताचे जरिले जो एबिवेशन वो के का तंस्ता होमो सेपियंस लिन जते तो वाले। तो इसका मतलब क्या है, इट इंडिकेट्स दैट दिस स्पीशीज वाज फर्स्ट डिस्क्राइब्ड बाय लीनियस, ठीक है। तो जिसको अब इस नाम के कितने पार्ट है, तीन पार्ट है ना, होमो सेपियंस लिन, तो इसको हम क्या कहते हैं कभी कभी ट्राइनोमियल नोमेनक्लेचर भी कहते हैं, ठीक है। बिकॉज इसके कितने पार्ट हो गए, तीन पार्ट है, तो ट्राइनोमियल नोमेनक्लेचर मेथडिज्म शिमापो यूज शोमा नुकले। सो मोस्टली हम क्या करते हैं, सिर्फ बाइनोमियल नोमेनक्लेचर को ही यूज़ करते हैं, और इसका रूल्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। तो इनके रूल्स को देखिएगा, तो उनका नोमेनक्लेचर चाहिए जरा नुकते हुए बाकी इट्स वेरी इजी।